तो भाइयों फाइनली पहुंच चुके हैं लोकेशन पे। और अब थोड़े थोड़े तो आपको दिख रही होगी लोकेशन, अब आपको अच्छे से दिखाता हूँ। और मुकेश भैया और फैमिली अभी आने वाले हैं, हम लोग पहुंच चुके हैं लोकेशन पे पहले। और यहाँ पे हमारी बोनफायर जल चुकी है और मस्त बैठे हैं। अब आपको अच्छे से दिखाता हूँ कि एक्चुअली लोकेशन क्या है। एकदम खेतों के बीच में है, मस्त एकदम कैंपिंग के लिए परफेक्ट जगह। ये यहाँ तो ये यहाँ पे हमारी छोटी सी फायर, ये बोन फायर यही चलेगी आज रात भर। और यहीं बैठेंगे हम इस बरंडे में। तो हम दोनों तो यहाँ पे तीनों बैठे हुए हैं। तो ये देखो, और यहाँ पे लाइटिंग वाइटिंग कर रखी है। बाकी ये कुछ ऐसा वाला एरिया है, ये लोकेशन पे हम आए हैं। और यहाँ इस बरंडे में बैठ के बोन फायर करेंगे। यहाँ गाड़ी खड़ी है हमारी, यहाँ पीछे मुकेश भैया आ जाएंगे, उनकी गाड़ी आ जाएगी। बाकी आसपास में ना पूरे के पूरे ही खेत हैं, सुबह दिखाऊंगा मैं आपको। ये देखो पीछे आपको दिख भी रहे होंगे, पूरा सन्नाटा है। और एक बार आपको ना मैं बिना बोले चुप होके दिखाता हूँ, आप देखना कितनी शांति है यहाँ पे।
तो फाइनली सारा आपने देख लिया कैसे बोनफायर और कैसे क्या क्या हुआ, और बोनफायर भी अब बुझ चुकी है। बाकी हवा के साथ ना भयंकर वाला ये जो पाला बोलते हैं ना, पानी वो उड़ के आ रहा है। ये देखो गाड़ी पे, आपको ध्यान से दिखेगा, ये देखो कांच पे पूरा ओस जम गई है। और हम आज गाड़ी में सो रहे हैं क्योंकि हमको लेनी थी कैंपिंग वाली फील। तो आपको सेटअप दिखाता हूँ पूरा। रूबी वीर घुस चुके हैं, ये देखो। मजे आ रहे हैं। मजे मजे है ना। मजे बीन बैग, ये भी बार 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 मेरे मुंह से बीन बैग निकलता है। स्लीपिंग बैग लगा लिया है, -5 डिग्री वाला, और टेम्परेचर अराउंड 5 डिग्री है। तो बस ये सेटअप आज जिमनी में ही सोएंगे। तो कैसा लग रहा है भाई? मजे आ रहे हैं भाई, मजे। खेतों में कैंपिंग के मजे लेके। और तो हमारा तो न्यू ईयर का फर्स्ट दिन ऐसा कटा, ऐसे देखो। ये होता है दिन, मतलब साल की अच्छी शुरुआत। तो इसी बात पे आप सबको फिर से एक बार हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर सभी को। और ऐसे ही हम लोग को प्यार देते रहिए, सपोर्ट देते रहिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल पर नहीं हो तो। और ये देख लीजिए एक व्यू, गाड़ी में सो रहे हैं। ये देखो नज़ारे। वीर वहाँ पे उठ चुका है और खेल रहा है। खाना वाना मतलब ब्रेकफास्ट हो चुका है। रूबी ने आपको दिखाया होगा। और बढ़ती ही जा रही है, मतलब 11 बज गए हैं और ये हाल है धुंध का। तो बढ़ती ही जा रही है। और अब हम निकल रहे हैं यमुना नदी के पास, और वहाँ पे फिर कैंपिंग करेंगे। तो वो वीडियो जरूर देखिएगा, वो बिल्कुल परफेक्ट वीडियो, और मज़ा आएगा आप लोगों को वहाँ कैंपिंग देखने का। ये नई साइट है हमारे लिए भी। और ये वीडियो थोड़ा सा मतलब मेरे को लग रहा है कि फ्लो कम बना, क्योंकि हम लोग मतलब इंजॉय करने में ज़्यादा रहे, वीडियो में वो चीज़ें नहीं दिखा पाए। वीर फुल इंजॉय कर रहा है, और देखो मेरे पीछे पूरा। तो भाई अभी का देखो व्यू आप। अभी दिख रही थी धूप फुल, हम मतलब दूर तक का दिखाई दे रहा था, और अचानक से ऐसे ना इतनी फोग आ गए, ऐसे लग रहा हम बादलों में है। ये देखो कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा। और अभी तक ना दूर दूर तक खेत दिखाई दे रहे थे हम लोगों को, और अब एकदम बादल, बहुत शानदार। मैं तो नदी में कूदूंगा। और वीर देखो भाई अभी उठा है, उठते ही ना गन्ना खान रहा है, क्योंकि यहाँ साइड में ही गन्ने का खेत है। तो वहां से तोड़ के लाए थे भैया, तो उन्होंने वीर को दिया है यहाँ पे। और यहाँ पे चल रहा है हमारा नाश्ता। ये देखो पोहे बना दिए हमने सुबह सुबह मस्त। कैसे बने हैं भैया? बहुत बढ़िया, अच्छे बने हैं बहुत अच्छी और टेस्टी। भाई, मस्त। इस व्यू के साथ नाश्ता करने में तो मजा ही अलग है। सही में पूरा हिल स्टेशन, और एकदम इतनी शांति है भाई। सही में फार्म हाउस हो तो ऐसा ही हो। तो होप करते हैं दोस्तों आपको बोनफायर वाला ये पार्ट पसंद आया होगा। ये उसी वीडियो का जो हम पहुंचे थे उसका बोनफायर वाला पार्ट था। अब जो नेक्स्ट वीडियो है, हम लोग यमुना नदी पे ऑफ रोडिंग करने और कैंपिंग करने गए थे। तो वहाँ हमारी गाड़ी जिमनी हीर फंस गई थी। तो वो वीडियो आएगा, वो भी बड़ा मस्त व्लॉग था। हम लोग कितने दिन से, मतलब 1.5 साल हो गया था गाड़ी लिए, तो सोच रहे थे कब फंसेगी कैसे निकालेंगे। तो वो वाला एक्सपीरियंस हम अब आगे शेयर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो वो पक्का दिखेगा, बहुत ही मज़ा आने वाला है आप लोगों को। तो होप करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मिलते हैं आपसे किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक पीने रहने की आप सभी को राम राम।